नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राहुल, आप देख रहे हैं पीएम ई विद्या चैनल नंबर 9 और ये है क्लास 9th का सेशन। इसके अलावा आप देख रहे हैं एनसीईआरटी का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैथमेटिक्स का ये सेशन है और आज इसमें बात करने वाले हैं हम हेरोन्स फार्मूले की। ये उसका पार्ट 1 है और इसको प्रेजेंट करने के लिए हमारे साथ जुड़ रही हैं मिसेस गौरी रॉय। बहुत बहुत स्वागत है गौरी जी आपका। नमस्कार जी, सभी दर्शकों को नमस्कार एंड अ वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल माय डियर स्टूडेंट्स। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग विद अस। और अब हम जल्दी से शुरू करेंगे क्योंकि समय हमारे पास बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। आप जल्दी से हमारे टोल फ्री नंबर्स नोट कर लीजिए और हमारा ईमेल आईडी भी 1800112199 और 1800111265 और ईमेल आईडी है ciet.kishoremanch@gmail.com। जी जल्दी से शुरू करते हैं हेरोन्स फार्मूला। जी हाँ राहुल जी, बिल्कुल। अभी आज का दिन एक बहुत स्पेशल दिन है क्योंकि आज हमारे देश के दो महान महात्माओं का जन्मदिन है, तो उनको प्रणाम करते हुए सारा देश उन्हें याद कर रहा है और उन्हें प्रणाम करते हुए मैं आज का सेशन स्टार्ट करना चाहूँगी। और उन्होंने भी हमेशा चाहा है कि एजुकेशन देश के हर कोने में पहुँचे और एनसीईआरटी और सीआईटी भी मिलकर उसी दिशा में बहुत सारा काम कर रहे हैं और मुझे खुशी होती है उसका एक भाग बनने में। तो आज बच्चों हम हेरोन्स फार्मूला के बारे में डिस्कस करेंगे। So this formula, children, Heron's formula is related actually to the area of a triangle, calculating area of a triangle. So now you'll say, okay, area of a triangle, we already know that. What's great deal about another new formula of area of a triangle? So that only we'll see that how this formula is useful to us and what are the advantages of using Heron's formula for calculating area of a triangle. So children already know one formula for area of a triangle, that is half base into altitude. This formula gives you the area of any triangle whose one side is known to you and the corresponding altitude is known to you. So if these two information is there with you for any triangle, then you can find out the area of the triangle easily. Now the thing is that how did we come to that formula half base into altitude? बच्चों अगर आप रिकॉल करोगे, रिकलेक्ट करोगे, मेरे कुछ प्रीवियस क्लासेस में मैंने आपसे ये डिस्कशन किया था जहाँ पे हम लोगों ने पैरेललोग्राम्स के प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ा था। इन द पैरेललोग्राम प्रॉपर्टीज़ वी लर्न वन प्रॉपर्टी, वन वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, दैट इन अ पैरेललोग्राम इफ यू ड्रॉ डायगनल, द डायगनल विल डिवाइड द पैरेललोग्राम इंटू टू कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल्स। यहाँ पे आप दो ट्राइंगल देख सकते हैं, एक ऑरेंज और एक ग्रीन कलर। So these two are congruent triangle because ABCD is a parallelogram. So parallelogram's area when we calculated, it came as base one side multiplied by the corresponding altitude. It came like this. So because of that, if that is the area of the parallelogram, then half of the area will be the area of the triangle. So that is how we arrived at the area of a triangle. That is half base into the corresponding altitude. Okay, so this is, these are the things we have already discussed and we already know. So in this regard, we go move ahead little bit. We are moving ahead and we want to see that are there any other methods and what is the problem with this method? Is there any problem? Can we not use this method? So if you try to find out that, then you'll see the formula which we are going to learn now has got some advantages. Okay, now before going into the formula of the new formula for a triangle, I'd like to recall or I'd like to remove a misconception which is generally there in the students about the base of a triangle. Triangle ka base kaun sa hota hai? So generally students make misconception hai. बहुत जगह जगह मैंने देखी है, अगर पूछते हैं कि बेस क्या है, ट्रायंगल की बेस आप किसे कहोगे, तो बोलेंगे जो नीचे वाला साइड है ट्रायंगल के वही वाला बेस है। ऐसा नहीं है, बेस जो हम इंग्लिश में अदरवाइज यूज करते हैं वो नीचे ही होता है, लेकिन यहाँ पे जो बेस है वो कोई भी एक साइड हो सकती है। एनी वन साइड ऑफ द ट्रायंगल कैन बी कंसिडर्ड एज अ बेस। सो देखिए, ये एक ट्रायंगल है ए बी डी, ये ट्रायंगल है ए बी डी इज अ ट्रायंगल। Now this triangle has got the sides AD, AB and BD. Okay. Now I can call AD as the base, I can call AB as the base, I can call DB as the base. When I say, I specify that which altitude I am using. Now what is altitude? If
from that side you just see the opposite vertex. Suppose let us take the side AD, let us take the side AD. AD ke opposite mein kaun sa vertex hai? B. अगर हम B से एक परपेंडिकुलर लाइन बनाएं AD पर, तो वो परपेंडिकुलर लाइन जो होगी दैट विल द लेंथ ऑफ दैट विल बी द लेंथ ऑफ द ऑल्टीट्यूड ऑफ द ट्रायंगल एंड देन वी विल कॉल AB एज द बेस. सो अगर AD बेस होगी तो FB जो है वो ऑल्टीट्यूड होगी. इफ AB इज द बेस देन DE इज द ऑल्टीट्यूड. इफ DB इज द बेस देन AG is the altitude. So, आपको एक साइड और उस साइड के ऑपोजिट वर्टेक्स से जो परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो दैट इज द ऑल्टीट्यूड. ओके, सो दिस थिंग हैज टू बी वेरी क्लियर इन द माइंड ऑफ चिल्ड्रन दैट वॉट इज अ बेस एंड वॉट इज द ऑल्टीट्यूड वी आर टॉकिंग अबाउट. सो बेस ऑफ अ ट्राइंगल इज एनी वन ऑफ द साइड्स एंड द हाइट ऑफ द ट्राइंगल वी कॉल द हाइट ऑफ द ट्राइंगल ऑल्सो इज ऑल्टीट्यूड. सो वी कैन यूज एनी ऑफ द टर्म्स हाइट और ऑल्टीट्यूड. ऑफ द ट्राइंगल is that length of the altitude from the opposite vertex to the base. आप opposite side के vertex से उस base, जिस side को आप base बोल रहे हो वहां पे आप अगर एक perpendicular drop करते हो तो वो उसका length जो है, जैसे यहाँ पे अगर AD base है तो BF जो है वो altitude. Okay? So this thing children need to have very clearly in their mind. Now, if the triangle is an equilateral triangle, an isosceles triangle or a right angle triangle. Now children very well know what is an equilateral triangle, what is isosceles triangle, what is a right angle triangle. Then we don't have much problem in calculating the area because we can always calculate the height easily. Because Pythagoras theorem is there which will always allow us to calculate the height of the triangle. Because Pythagoras theorem is, we know that it states that the square of the hypotenuse is equal to the sum of the squares of the other two sides. Okay, so if agar wo triangle equilateral hai, isosceles hai ya right angle hai, very easily we can calculate the altitude. Okay, but then also we need to know about the sides of the triangle. Dekhiye, maine yahan pe ek isosceles triangle liya hai. I've taken an isosceles triangle. These two sides are equal, B and B. This side is A. Okay, so when I take this side as the base, it makes very easy for me. If I draw the altitude for this taking BC as the base, then it, because it is an isosceles triangle, it will divide this base. This D will be the midpoint of BC. So the altitude will just divide this side into two equal parts. So D will be the midpoint of BC. So it is not difficult for us to calculate H because we know Pythagoras theorem that B square is H square plus A by 2 square. So agar isosceles triangle hai, to H ki value hum aram se nikal sakte hain. B square pata hai. Now we are considering what is known to us. We know the sides. If you know only the sides, can you talk about the height of the triangle? Can you tell about the altitude of the triangle? Yes, easily. When the triangle is isosceles, when the triangle is a right triangle, and if the triangle is equilateral, then also we can very easily say. So this is the value. If it is a right triangle, it will be simply b square plus a square. Agar wo ek equilateral hai, to a by 2 square plus a square. Kyunki tab ye bhi b bhi a hai, ye bhi a hai, ye bhi a hai. To agar सारे हमारे पास एक पर्टिकुलर ट्राइंगल्स हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, एच हम इजीली कैलकुलेट कर पाए हैं. ओके, बट इफ द ट्राइंगल इज नॉट वन ऑफ दिस, मींस इफ इट इज अ स्कैलिन, स्कैलिन मींस अ ट्राइंगल इन विच द थ्री साइड्स, नन ऑफ द साइड्स आर इक्वल टू ईच अदर. नाउ दैट इज द काइंड ऑफ ट्राइंगल जनरली वी गेट. सो अगर हम एक स्केलिन ट्राइंगल के लिए एरिया निकाल सकते हैं तो हम किसी भी ट्राइंगल का एरिया निकाल सकते हैं आराम से, अगर हमारे पास एक फॉर्मूला हो. तो जैसे कि ये एक स्केलिन ट्राइंगल है, अब इसमें क्या प्रॉब्लम होगी? अगर आपको एच निकालना है तो इट विल बी अ लॉन्ग प्रोसेस बिकॉज एच, नाउ वी डोंट नो वेयर दिस पॉइंट डी इज लाइन. इन द प्रीवियस थ्री केसेस वी न्यू दैट डी वॉज द मिड पॉइंट, हमें पता चल रहा था कि ये इस साइड a by 2 है, इस साइड a by 2 है, right. लेकिन हमें पता नहीं चल रहा है, हम जानते हैं ये कुछ है एंड दिस पार्ट d to c इज रिमेनिंग, मींस a माइनस x है. तो ट्राइंगल के तीन साइड्स a b c
हमें मालूम है, एच हमें मालूम नहीं है। तो अगर हमें कोई एच मालूम नहीं है तो हम हाफ बेस इंटू हाइट फॉर्मूला यूज़ करना हमारे लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब एच मालूम नहीं है इसका मतलब ये नहीं है कि हम एच निकाल नहीं सकते हैं, एच हम बिल्कुल निकाल सकते हैं, यू कैन वेरी इजीली फाइंड आउट, बट वी नीड, वी वॉन्टेड अ फॉर्मूला विच विल डायरेक्टली टेल अस ओनली विद द साइड्स। ओके, हम सिर्फ साइड्स यूज करके ट्राइंगल का एरिया निकालने में इंटरेस्टेड हैं। तो अब यहाँ पे यही प्रॉब्लम है कि ये एक्स है और ये ए माइनस एक्स है, तो हमारा सॉल्यूशन थोड़ा लंबा हो जाएगा, हमें इक्वेशन लिखने पड़ेंगे, देन वी हैव टू सॉल्व दोज इक्वेशंस, वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स, ओके, देन वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एच, देन वी विल पुट इट इन द फॉर्मूला हाफ बेस इंटू हाइट, देन वी विल गेट द एरिया। ओके, तो अभी एक और चीज़ इसके पहले मैं बता दूँ कि यूजुअली व्हेन वी राइट इट डिस्क्राइब अ ट्राइंगल, सपोज मैंने ये ट्राइंगल लिया है ए बी सी, द थ्री वर्टिसेस आर ए बी एंड सी, ओके, दीज आर द थ्री वर्टिसेस, द वर्टिसेस आई हैव डिनोटेड बाय कैपिटल लेटर्स, ऑलराइट, कैपिटल ए, कैपिटल बी एंड कैपिटल सी, ओके। यूजुअली व्हाट वी डू, द साइड विच इज अपोजिट टू द वर्टेक्स ए, मतलब ये ए के अपोजिट में जो साइड है उसको हम स्मॉल ए से डिनोट करते हैं, दिस इज द यूजुअली दिस इज हाउ वी डिनोट ए ट्राइंगल। बी जो है, बी के अपोजिट साइड को हम यूज करते हैं, बी के अपोजिट साइड को हम लिखेंगे स्मॉल बी से, ओके, वर्टेक्स जो है कैपिटल बी, उसके अपोजिट में जो साइड है वो है स्मॉल बी, तो सी मतलब इसका अपोजिट साइड है कैपिटल सी, वर्टेक्स है कैपिटल सी, अपोजिट साइड है स्मॉल सी, दीज आर द नोटेशंस वी जनरली यूज। Now what happens because of a scalene triangle is that we have a relation between these, no doubt, because we have Pythagoras theorem, this will be a right angle triangle, this red one and this blue one, these are the two right angle triangles, we can always find out a relation between h, x, a, b and c, but it will be little lengthy, aap dekhenge hum usko algebraically solve karenge, aap dekhenge wo bahut lengthy aayega, to hume ek formula हमारे पास है और हम उसके बारे में जान रहे हैं, कैसे धीरे धीरे हम उसकी तरफ पहुंच रहे हैं, वी आर रीचिंग दैट फॉर्मूला। सो दिस इज द रिलेशन विच इज देयर, दैट सी स्क्वायर, यू कैन वेरी क्लियरली सी हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल टू एच स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ पे है इस साइड बी है, सो बी स्क्वायर इज इक्वल टू एच स्क्वायर प्लस ए माइनस एक्स स्क्वायर, सो दीज टू रिलेशंस वी हैव टू सॉल्व दीज टू रिलेशंस, दीज टू इक्वेशंस, and we need to find out the value of h from that, okay? So the question with us is that can we have a formula for the area of any triangle with only the three sides known? We only know about the length of the three sides, we don't want the altitude part now, can we have such a formula? That was the main thing which we wanted, okay? So the great mathematician of Greece, Hieron of Alexandria. Okay. उन्हें ऐसे ही बुलाया जाता था, Hieron of Alexandria या Hero of Alexandria. इसीलिए इस formula को कभी Hieron's formula बोलते हैं, कभी Hero's formula बोलते हैं. Okay. तो वो था correct. Hieron of Alexandria, who lived between 10 AD to 70 AD, he gave this formula to calculate the area of a triangle in terms of the three sides of a triangle. अगर आपको ट्रायंगल के सिर्फ तीन साइड्स के बारे में पता है तो आप एरिया कैसे निकालोगे, और उसने इसका प्रूफ जो है उसके बुक है और उसमें उसने बहुत सारे काम रखे हैं, मैट्रिका में उसने इस फॉर्मूला का प्रूफ भी उसने मेंशन किया था, और इट इज़ आल्सो सेड दैट आर्किमिडीज ने इस फॉर्मूला को उससे भी 100-200 साल पहले लिख दिया था, बट उसका कोई प्रूफ एविडेंस नहीं है, बल्कि जबकि Hieron का एविडेंस है इस बुक में, इसीलिए ये इन्हीं को क्रेडिट किया जाता है ये वाला फॉर्मूला, एंड सो द नेम ऑफ द फॉर्मूला गोज एज Hieron's फॉर्मूला। ओके, सो व्हाट ही हैज द प्रूफ, सो दैट प्रूफ इज आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट नाउ, वी कैनॉट डिस्कस दैट प्रूफ, सो व्हाट इज द फॉर्मूला, लेट अस सी दैट फॉर्मूला इज दैट इफ यू हैव एनी ट्राइंगल with sides A, B and C. Now I have told you what is A, what is B and what is C. अगर triangle के का vertex capital A, B, C से आप denote करते हो तो तीन sides उसके A, B, C हैं. Then the area of the triangle is given by this formula. Root over of S
इन टाइम्स एस माइनस ए टाइम्स एस माइनस बी टाइम्स एस माइनस सी, एस माइनस टाइम्स एस माइनस ए एस माइनस बी एस माइनस सी का पूरे का रूट ओवर. ओके, दिस इज द फॉर्मूला विच ही गेव द एरिया ऑफ द ट्राइंगल. नाउ इसमें एक नई चीज आ गई है, दैट इज एस. वॉट इज दिस एस? एस इज वेरी सिंपल, एस फॉर सिंपल एस फॉर सेमी पेरीमीटर. ओके, सेमी पेरीमीटर. Children, you all know what is perimeter. You all understand what is perimeter. It is the sum of the all the sides of a closed figure. So here it is a triangle. So sum of the sides is a plus b plus c, and this is semi. Semi means half. So half of the perimeter, a plus b plus c by 2 ki jo value hogi, wo hogi s ki. So s will take the value of a plus b plus c. So everywhere, wherever you are having s, this value will come as a plus b plus c, and the remaining formula goes like this. एक बार a minus subtract होती, एक बार b subtract होगी, एक बार s से c subtract होती है. So this was a very good formula to calculate the area of a triangle when only the sides are known to us. Now we cannot go into the proof originally which Heron has given. He has worked out the proof of that, but what we can do is that we can verify. Okay, because we are already having one formula for the area of a triangle, half base times altitude. Now what we can do is that we can calculate the altitude and we can put it in the formula of half base times altitude, and then we should get the same formula. Because now I'm putting the altitude in terms of all the sides, a, b or c ke terms mein main altitude, h ki value jo hai, wo main a, b or c ke terms mein likhungi. Iske liye mujhe thoda sa algebra, matlab thoda sa simplification, do equations ko solve karne padenge. These two equations we have already seen that how the sides are related with h, and these are the two equations which we got basically. Now in these two equations, if you see, we are having c is there, h is there, x is there, a and b. So we have four things, but we want h in terms of a, b and c only. We don't want x. Okay, we don't want this x. I don't want. I just want my answer in terms of a, b and c. So what I will do, these two equations, this is a way of solving the equations. And if I subtract one equation from the other, मैं इस एक equation किसी भी एक को दूसरे से subtract करती हूँ, ठीक है? जैसे कि मैंने second equation से first equation minus कर लिया. अगर मैं इसको इससे subtract करूँगी तो क्या होगा? Subtract करने से बचेगा, जैसे कि इस side क्या बचेगा? मैंने b square में से c square subtract किया है, तो b square minus c square बचा. इस side मैंने h square में से h square subtract किया तो बचा zero, चला गया h square. और इस साइड बचा a माइनस एक्स होल स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर. सो दिस इज अ वे टू सॉल्व द इक्वेशंस एंड फाइंड आउट द वैल्यू विच यू वांट. ओके, सो वी आर एलिमिनेटिंग. हम लोग क्या करें, x को हटा दे रहे हैं और हम लोग h को, h की वैल्यू इन टर्म्स ऑफ ए बी सी निकालने की कोशिश कर रहे हैं. तो इससे हमें इजिली मिल जा रही है कि बी स्क्वायर माइनस सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर बाई माइनस टू ए इज इक्वल टू x. तो हमें एक x की वैल्यू मिल गई है. वी हैव गॉट द वैल्यू ऑफ x. सी x has got only now, see b c a, यहाँ पे कोई h नहीं है, ठीक है? यहाँ कोई h की वैल्यू नहीं है. तो अब हम क्या कर सकते हैं, इस x, जब हमें x मिल गई है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे x की वैल्यू डाल देंगे. x की वैल्यू जो है वो यहाँ डाल देंगे फर्स्ट वाली इक्वेशन में, हाँ, और हमें h मिल जाएगा. क्योंकि देखिए x में a b c है और यहाँ पे एक सी स्क्वायर है और यहाँ पे सिर्फ h है, एच स्क्वायर है. तो हमें इजीली वी कैन गेट द वैल्यू ऑफ एच इन टर्म्स ऑफ ए बी एंड सी. ये एल्जेब्रा थोड़ा सा लंबा है तो मैंने जस्ट लिख दिया है यहाँ पे. सो दिस इज हाउ वी विल गेट द थिंग्स दैट दिस इज, सॉरी, दिस इज एच स्क्वायर. सम प्रिंटिंग मिस्टेक हैज अकर्ड आफ्टरवर्ड्स. ओके, इन द फर्स्ट इक्वेशन इट इज एक्स स्क्वायर. या दिस एच टू द पावर ऑफ 2. ओके, तो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर एक्स की वैल्यू मिल गई. अब हमने क्या किया, इस एक्स की वैल्यू को इस जगह पे डाल दिया, ठीक है? तो हमें h स्क्वायर, सी वी गॉट h स्क्वायर इन टर्म्स ऑफ ए बी सी. यहाँ पे खाली ए बी सी. अब हमारा काम है इसको सिंप्लीफाई करना. इसको हम सॉल्व करेंगे, स्क्वायर की वैल्यू, हमें a प्लस बी प्लस सी होल स्क्वायर की वैल्यू का एक्सपेंशन मालूम है,
हम उसको एक्सपैंड करेंगे, फिर उसको एलजेब्रा जो है उसको सॉल्व करेंगे. आफ्टर सॉल्विंग वी विल गेट, वी विल एंड अप विद व्हाट यू नो. इफ यू पुट दिस इन द एरिया हाफ बेस इनटू हाइट, एंड उसमें अगर हम एच की वैल्यू ये डाल के अगर हम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं तो हमारा जो आता है आफ्टर सिंप्लीफिकेशन, देखिए हम क्या कर रहे हैं, हम एच जो हाइट है, देखिए बेस तो ऑलरेडी एक साइड है, ठीक है, और एच को हमने निकाल लिया है सब साइड्स के टर्म में, और हम अब उसको डाल दे रहे हैं उसकी वैल्यू यहाँ पे. तो हमने, मैंने यहाँ एच की वैल्यू डाल दी, आई पुट द वैल्यू ऑफ एच इन दिस प्लेस, ओके, एंड आई हैव टू सिंप्लीफाई. दैट सिंप्लीफिकेशन इज लिटिल लेंथी विच आई हैव नॉट शोन हियर, एंड आई हैव शोन दैट यू विल गेट द एरिया ऑफ द ट्राइंगल फाइनली टू बी दैट दैट एस इंटू एस माइनस ए एस माइनस बी टाइम्स एस माइनस सी, जहाँ पे एस इज ए प्लस बी प्लस सी बाई टू. सो फॉर एवरी एस विच इज मैंशनड हियर वी आर हैविंग ए प्लस बी प्लस सी बाई टू, दैट इज कॉल्ड एज द सेमी पेरीमीटर, ओके. सो दिस इज द हीरोन्स फॉर्मूला और हीरोज फॉर्मूला वेन यू हैव द ट्राइंगल विथ साइड्स ए बी एंड सी. अब इसमें ना एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि ये एस माइनस ए क्या है, एस माइनस बी भी कोई चीज़ है, यानी कि ये ऐसे ही है, इसका कोई मीनिंग नहीं है, मीनिंगलेस नहीं है. एस माइनस ए अगर हम एक ट्राइंगल ड्रॉ करें और उसका इन सेंटर मतलब वेयर द एंगल बाइसेक्टर्स मीट दैट पॉइंट, ठीक है, उस पॉइंट का डिस्टेंस अगर हम ट्राइंगल के साइड्स, इफ यू ट्राई टू सी हाउ फार इज दैट सेंटर फ्रॉम द साइड ऑफ ईच, फ्रॉम द ईच साइड ऑफ द ट्राइंगल, देन यू विल सी दैट डिस्टेंस इज इक्वल, यू सी दैट डिस्टेंस इज इक्वल, सो यू कैन ऑलवेज ड्रॉ अ सर्कल, ओके. नाउ दिस सर्कल, दिस साइड्स आर एस माइनस, दिस साइड इज एस माइनस बी, फ्रॉम हियर टू हियर इट इज एस माइनस ए, यहाँ से यहाँ तक है एस, ये और ये फिर इक्वल है, ये एस माइनस है, ये भी एस माइनस ए है, एस माइनस सी है, ये भी एस माइनस सी है. ये बच्चे बहुत तरह से बोल सकते हैं, ये टेंजेंट अगर एक पॉइंट से ड्रॉ करेंगे तो वो इक्वल होगा, इसीलिए ये दोनों इक्वल है. जी गौरी जी, इसको थोड़ा जल्दी करने का प्रयास करें बिकॉज वी हैव हार्डली 2 मिनट्स टू कंक्लूड दिस सेशन. जी हाँ, यही है फॉर्मूला, और मैं आज बेसिकली हीरोन्स फॉर्मूला ही एक्सप्लेन करना था. जी. तो बच्चों के पास अभी एक और फॉर्मूला है, तो मैंने जस्ट एक एग्जाम्पल लिया है कि अगर आपके पास एक ट्राइंगल है तो अब आप इस ट्रायंगल को का एरिया निकालिए. तो एरिया पहले क्या करेंगे, अगर आपको हीरोन्स फॉर्मूला यूज करना है, फर्स्ट यू हैव टू फाइंड आउट द सेमी पेरीमीटर, फिर सेमी पेरीमीटर निकल गया तो उसके बाद आप उसको एरिया के फॉर्मूला में डाल दीजिए. देखिए सेमी पेरीमीटर 16 आया है, सो 16 टाइम्स 16 माइनस 4, 4 एक साइड है ना, फिर 16 माइनस एक और साइड 13, फिर 16 माइनस 15, कैलकुलेट कर लीजिए वॉट एवर वैल्यू कम्स. Then that is a thing. अच्छा, एक और मैं बोलना चाहूंगी कि इसका एक और बहुत बड़ा यूज है क्वाड्रिलैटरल की एरिया निकालने में, क्योंकि हम किसी भी क्वाड्रिलैटरल को आराम से एक डायगोनल खींचेंगे तो वो दो ट्रायंगल बन जाते हैं, है ना? जी. तो हम अगर डायगोनल की लेंथ जानते हैं तो हम इजिली क्वाड्रिलैटरल का एरिया निकाल सकते हैं. तो हीरोन्स फॉर्मूला हमें बहुत आसानी से क्वाड्रिलैटरल की एरियाज निकालने में हेल्प करती है इफ द डायगोनल इज नोन टू यू. So like this, this example I have given, I know the sides, it is 9 meter, 28 meter, 15 meter, 40 meter, okay? And I know one angle. अगर आपको एक angle मालूम है तो भी आप निकाल सकते हो diagonal. अगर आपको diagonal दिया हुआ है तो कोई problem नहीं है. S minus A, S minus B, जो Heron's formula है उसे use कीजिए, इसका area निकालिए और इसका area आपको दिख रहा है. अब जरूर नहीं, देखिए Heron's formula में एक ही drawback है कि थोड़ा सा calculation ज़्यादा करना पड़ता है, root over निकालना पड़ता है. तो जहां पे आप हाफ बेस इनटू हाइट से निकाल पा रहे हो वहां पे आप हाफ बेस इनटू हाइट फॉर्मूला यू यूज इट. वेयर यू आर नॉट एबल टू यूज हाफ बेस इनटू हाइट एंड यू नो द थ्री साइड्स, यू सिंपली यूज हीरोन्स फॉर्मूला. दैट इज द एडवांटेज वी आर हैविंग. राइट राइट. सो दैट्स व्हाट आई वांटेड टू टेल. एंड लाइक यू कैन हैव मेनी क्वेश्चंस ऑफ दैट, बहुत सारे फिगर्स हो सकते हैं. जी, आप उनको डिफरेंट ट्रायंगल्स में डिवाइड कर दीजिए और उन ट्राइंगल्स का एक एक का एरिया निकाल लीजिए और ऐड कर दीजिए, आपको टोटल क्वाड्रिलैटरल की एरिया मिल जाएगी. या कोई पॉलीगॉन हो सकता है तो पॉलीगॉन को भी आप ऐसे डिवाइड करके, अगर आप साइड्स जानते हैं, डायगोनल्स जानते हैं, तो आप एरिया निकाल. जी बिल्कुल, दैट इज एडवांटेज ऑफ हीरोन्स. जी बिल्कुल. okay? और बिल्कुल आपने बहुत ही अच्छे से ये एक्सप्लेन किया हीरोन्स फार्मूला, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया. मैं एनसीईआरटी सीआईईटी की टीम की तरफ से आपका बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ. आप जुड़े हमारे साथ, उसके लिए धन्यवाद. धन्यवाद आप सभी को और सब बच्चों को और दर्शकों को.
मेरे तरफ से स्टे हेल्दी एंड स्टे हैप्पी। थैंक यू वेरी मच। और ये था सेशन इस वक्त मैथ्स का, ये हम यहीं समाप्त करेंगे। अगला सेशन साइंस का है, कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए। नमस्कार।